हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी व्हाट्सएप के वीडियो कॉल में आवाज़ नहीं आ रही है तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हो। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फर्स्ट काम करना है, आपको यहाँ पे नीचे आके एक ऑप्शन ढूंढ लेना है साउंड एंड वाइब्रेशन का। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, अगर आपका मीडिया का ये वॉल्यूम कम होगा तो आपको सबसे पहले तो आपको इसको फुल कर लेना है। तो चलिए मैं अपना ये इसको फुल कर लेता हूँ, आप भी इसको फुल कर लीजिएगा। देन उसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा फुल हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप में मैनेज ऐप या फिर ऐप लिस्ट का ऑप्शन होगा, तो सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपनी व्हाट्सअप ऐप को ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपने व्हाट्सअप ऐप को यहाँ पे ढूंढ लेता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा व्हाट्सअप ऐप यहाँ पे है। तो सिंपली आपको अपनी व्हाट्सअप ऐप पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले तो आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन कहीं पे ढूंढ लेना मिलेगा। तो इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टोरेज एंड कैचेस का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको क्लियर कैचेस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इतना काम कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, एक काम और करिएगा, आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन का। इस पर आपको क्लिक करके अगर आपका ये नोटिफिकेशन बंद होगा तो आप इसको इनेबल कर देना है। इतना काम कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से पूरा आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स, अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है व्हाट्सअप। तो चलिए मैं अपना व्हाट्सअप यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, आप भी अपना व्हाट्सअप यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। व्हाट्सअप सर्च करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको व्हाट्सअप देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करके अगर आपके व्हाट्सअप पे कोई अपडेट आया है तो सिंपली सबसे पहले आपको इसको अपडेट कर लेना है। जैसे आप अपडेट कर लेंगे ना फ्रेंड्स, ये व्हाट्सअप ऐप जो है आपका न्यू वर्जन में हो जाएगा और आपका जो कॉल पे आवाज़ नहीं आ रहा है, वीडियो कॉल या फिर ऑडियो कॉल कर रहे हैं व्हाट्सअप से तो आवाज़ नहीं आ रहा है, वो प्रॉब्लम 100% आपका फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।